अगर आपका सीलिंग फैन की आवाज़ें करने लग जाए, टेप है, इसको स्क्रू ढीला करके ऊपर उठा लेना है। सीलिंग फैन में एक नट और बोल्ट लगा हुआ रहता है, हिल रहा है, ये नट ढीला हो जाता है, यहाँ पर बहुत सारे वाइब्रेशन और साउंड का प्रॉब्लम आता है। नट को आपको इस तरह से 10 नंबर के पाने की मदद से इसको पूरा टाइट कर लेना है। फैन अभी बिल्कुल टाइट हो चुका है, देख सकते हैं। और उसके बाद उसके आता है पंखे की। अगर ये पंखा आपका तीनों पंखा एक ही लेवल में नहीं रहता है, यानी सीधा नहीं रहता है, तब भी ये फैन वाइब्रेशन करता है। इसी भी एक एंगल में लगा कर एक आंख बंद करके इसको धीरे धीरे करके घुमाएंगे तो कौन सा टेढ़ा है और कौन सा सीधा है। तो यहाँ पर देख सकते हैं, मैं घुमाऊंगा, आप ध्यान रखिए। ये ऊपर गया है, ये सीधा है, ये भी सीधा है, लेकिन ये देखिए कितना ऊपर है। लगता ऊपर की तरफ है उसे नीचे करना है, और जो नीचे की तरफ है उसे ऊपर करने का एक ताव रहता है। इस तरह से थोड़ा तीसरा टाइप रहता है, तो देख सकते हैं ये थोड़ा तीसरा कम है, तो इसको बराबर करना है। यानी तीनों का जो लेवल है इनको बराबर रखना है। यहाँ पर देख सकते हैं बंद हो चुका है साउंड, तो देख सकते हैं साउंड बिल्कुल बंद हो चुका है, ठीक हो चुका है।